आप में हिम्मत है तो ये बताओ, इसे कट करने के बाद सेब निकलेगा या केक? जिनको लगता है इसके अंदर सेब निकलेगा वो लोग लाइक करके कमेंट में एस लिखें, और जिसको लगता है इसके अंदर केक है वो सब्सक्राइब करके कमेंट में टी लिखे। चलो काट कर देखते हैं किसका जवाब सही है। वैसे दोस्तों बड़े बड़े सेलिब्रिटी को सभी लोग लाइक करते हैं। आज देखते हैं माँ के लिए कौन कौन लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके ये वाला इमोजी सेंड करता है। दोस्तों ये तो सेब निकला, जिसका जवाब सही था कमेंट कीजिए।